मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, बिहार और नई दिल्ली में आज भी भारी बारिश हो सकती है। आंधी तूफान का सामना लोगों को करना पड़ सकता है। बारिश की वजह से अब तक 40 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जान माल के नुकसान पर गहरा दुख जताया है और गुजरात के लोगों के लिए मुआवजे की घोषणा की है। यही बात मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ को सही नहीं लगी। कमलनाथ ने ट्वीट करके कहा है कि आप देश के पीएम हैं, ना कि गुजरात के। उन्होंने कहा है कि मोदी जी, आप देश के पीएम हैं, ये मत भूलिए। आप सिर्फ गुजरात के लिए ऐसा नहीं कर सकते। मध्य प्रदेश में भारी बारिश हुई है, आकाशीय बिजली गिरने से सबसे अधिक मौतें हुई हैं, लेकिन आपकी संवेदनाएं सिर्फ गुजरात तक सीमित है। भले ये आप पार्टी की ये बात नहीं हो सकती, लेकिन ये है बात मुझे बिल्कुल भी सही नहीं लगी। इसके बाद हालांकि दूसरे दिन प्रतिक्रिया आई और नरेंद्र मोदी ने सभी जगह के लिए ऐलान किया है, लेकिन पहली बार जब उन्होंने ऐलान किया तो सिर्फ गुजरात के लिए किया था। यही बात लोगों को खटक गई थी, लेकिन बाद में शायद उन्हें अपनी गलती समझ में आई और उन्होंने सुधार किया।